बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है जिसकी वजह से आपके सीने में दर्द होने लग गया है तो आप बहुत ही आसानी के साथ घर बैठे ही अपना इलाज खुद कर सकते हैं। आपने क्या करना है, एक रेड कलर का मार्कर लेना है और अपनी मिडल फिंगर का ये जो फर्स्ट जॉइंट है यहाँ पे हमारा एक प्रेशर पॉइंट SP5 आता है, यहाँ पे आपने रेड कलर लगा लेना है इस तरीके से। ये देखिए, दूसरे हाथ में भी सेम इसी तरीके से मिडल फिंगर का ये जो फर्स्ट जॉइंट है यहाँ पे आपने कलर लगा लेना है। कलर लगाने के थोड़ी ही देर बाद आप देखेंगे कि आपको खांसी में काफ़ी आराम आ जाएगा। ये ट्रीटमेंट आप लगातार कुछ दिनों तक करें, इंशाल्लाह ताला खांसी से बिल्कुल आपको निजात मिल जाएगी। इसके साथ साथ आप नीम गर्म पानी में शहद मिला के पिएं और थोड़ी थोड़ी देर बाद गरारे करें नीम गर्म पानी से। इंशाल्लाह ताला आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अपनी सेहत का ख्याल रखें, नमाज और कुरान पाक की पाबंदी करें। अल्लाह ताला आपको ईमान वाली और सेहत वाली ज़िंदगी दे। अल्लाह हाफिज़।